यार ये स्पाइसी पानी की रेसिपी तो आपको पिन कमेंट में मिल जाएगी, पर जो आप ठेले पर वो सूजी के गोलगप्पे खाते हो बड़े मजे से, वो कैसे बनाए जाते हैं आपको पता है? यार सूजी के गोलगप्पे के लिए छोटी छोटी बातों का तो ध्यान रखना ही पड़ेगा, वरना वो फूलते नहीं है यार। तो यहाँ मैंने एक कटोरी सूजी ले ली है, उसमें 3 से 4 चम्मच ऑयल डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया था। मैंने गर्म पानी लिया है और इसको हल्के हाथों से मैं घोल दूंगी और 10 मिनट के लिए इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दूंगी। 10 मिनट के बाद इसको थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में इसको लेना है और अच्छी सी पिटाई करनी है, इसको गूंद लेना है। फिर इसकी छोटी छोटी लोई बना के गोलगप्पे बेल देने हैं और बहुत ही ज्यादा गर्म ऑयल में इनको फ्राई कर लेना है। वैसे यार हमारे यहाँ 10 रुपए के सिर्फ 3 गोलगप्पे मिलते हैं और पेट भी नहीं भरता यार। आपके यहाँ 10 रुपए के कितने गोलगप्पे मिलते हैं कमेंट करके बताना, और किस किस की जान है ये गोलगप्पे, ये भी मुझे कमेंट करके बताना। और रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना। बाय।